ऑफ यू ऑन माई यूट्यूब चैनल वंस अगेन फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में एक ऐसा टॉपिक मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं जिससे क्वेश्चन प्रत्येक साल एनडीए में लगभग 3 से 4 क्वेश्चन तो आना श्योर है। इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू टीच वन ऑफ द इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर टूडे एंड फ्रॉम दैट टॉपिक एटलीस्ट 3 to 4 क्वेश्चन कम्स इन एवरी एनडीए एग्जामिनेशन। So if you are preparing for NDA and even for examination like CDS, examinations like FCAT and even for the SSC, this topic is of huge importance. So please don't miss this topic and each and every concept which I am going to tell you, it has got much important. And guys, आप वीडियो अंत तक देखें क्योंकि लास्ट में मैं आपको एक सरप्राइज देने वाला हूँ क्योंकि वो सरप्राइज अभी के लिए सस्पेंस में रहेगा और वीडियो में लास्ट तक बने रहें, लास्ट में मैं आपको वो सरप्राइज दूंगा। तो आप इनमें से कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो मैंने आपको बताया, इफ़ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एनी ऑफ द कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन विच आई टोल्ड यू जस्ट नाउ, यू कैन सब्सक्राइब एंड स्टे ट्यून्ड विद दिस चैनल। यू कैन ऑल्सो शेयर द सेम टू योर फ्रेंड्स हूएवर इज प्रिपेयरिंग फॉर द कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन विच आई मेंशनड अर्लियर। सो द टॉपिक फॉर टूडेज इज ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ट्रांसपोर्ट सिस्टम इन आवर ओन कंट्री एंड दिस इज फेवरेट टॉपिक ऑफ UPSC इन टर्म्स ऑफ CDS एंड NDA। दिस इज वेरी मच फेवरेट टॉपिक बिकॉज इवन इफ यू ओपन द क्वेश्चन पेपर ऑफ NDA 1 2021 यू विल गेट एटलीस्ट 2 क्वेश्चंस, यू विल गेट एटलीस्ट 2 क्वेश्चन फ्रॉम दिस ट्रांसपोर्ट टॉपिक। सो दिस टॉपिक बिकम्स ऑफ ह्यूज इंपॉर्टेंस, so we will study this topic. So in our transport is divided into 4 groups, that is railways, then we will study about roadways, then we will study about waterways, and we will study about airways. So in these 4 parts the transport system of our country is divided. Moving over to the topic, firstly we are going to study about railways. So railway, our country India has second largest railway network in Asia and 4th largest in the world after US, Russia, China. So here in this point it is given that in entire Asian continent our Indian railway is the second largest railway behind China. Means China is at the top and after China at second place our country India comes. And second point is that in entire world we stands 4th largest railway in the world. First one is USA, second one is Russia, third one is China, and 4th largest in the world is India. And it is operated, this Indian railway is operated in 3 different gauge. Gauge ka matlab kya hota hai, what is the meaning of gauge? Gauge means when you see any railway line, then that railway line is of this type. This side one rail is given, this side one iron rod like thing is given. This iron rod is called rail in English. And in between sleepers are given. Like this you would have found in the railway station. This is made up of concrete, cement and sand. This one is made up of concrete and cement. Earlier during the British time this sleeper were made up of wood, but now with the advancement of technology now it is made up of concrete, and this on the both side this iron rod is called rail in English. So between two rail, this is one rail, between two rail whatever is the distance, This distance is called gauge in English. So Indian railway operate in 3 different gauge. First is broad gauge, second is meter gauge, third is narrow gauge. Broad gauge means if the distance between two rail, agar ye distance between two rail 1.676 meter hai. Suppose this is one rail and this is another rail. अगर डिस्टेंस 1.676 मीटर है देन दैट गॉज इज कॉल्ड ब्रॉड गॉज।
सेकेंड पॉइंट इज दैट अगर डिस्टेंस एक मीटर एक्यूरेटली इफ इट इज वन मीटर इफ डिस्टेंस इज वन मीटर अगर डिस्टेंस एक मीटर है बिटवीन बोथ द रेल्स देन दैट गॉज इज कॉल्ड मीटर गॉज. ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड अबाउट दिस टू गॉज एंड द लास्ट गॉज इज कॉल्ड नैरो गॉज. दिस नैरो गॉज इज मोस्टली फाउंड इन द माउंटेन एरियाज. इफ इंडियन रेलवे वॉन्ट टू कंस्ट्रक्ट रेलवेज इन द माउंटेन एरियाज लाइक वी विल स्टडी इन अपकमिंग टॉपिक्स लाइक यू विल स्टडी अबाउट माउंटेन रेलवे शिमला रेलवे वेयर द रेल लाइन्स आर कंस्ट्रक्टेड ऑन द माउंटेन एरियाज. सो इफ आर इंडियन रेलवे वॉन्ट टू कंस्ट्रक्ट रेल लाइन्स इन द माउंटेन एरियाज देन दैट टाइम दे हैव टू यूज नैरो गॉज. मीन्स द डिस्टेंस बिटवीन टू रेल्स हैज़ टू बी फिक्स्ड आइदर 0.761 मीटर और 0.610 मीटर. दिस शुड बी द नैरो गॉज डिस्टेंस एंड मीटर गॉज एंड ब्रॉड गॉज यू वुड हैव अंडरस्टूड. नाउ आई थिंक ऑल ऑफ यू आर वेरी मच क्लियर अबाउट द गॉज. सो दिस गॉज इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. दिस में डायरेक्टली कम इन द एग्जामिनेशन. दिस इज नॉट इंपॉर्टेंट. इंपॉर्टेंट फॉर यू इज दे मे आस्क व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ ब्रॉड गॉज मीटर गॉज एंड सिमिलरली द नैरो गॉज. ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड अबाउट द गॉज. गॉज मीन्स द डिस्टेंस बिटवीन टू रेल्स. रेल मीन्स इफ यू टेक दिस एज रेलवे लाइन this one iron rod this is called one rail this is called second rail and this distance is called gauge. I think all of you have understood. Now we will study about some facts regarding Indian Railway. Fact number one, it is the largest public sector undertaking of the country and the world's second largest railway network under single management. Here you learned that it is fourth largest railway in the world. But it is second largest railway network. If you talk in terms of railway network, if you talk in terms of connectivity, if you talk in terms of the management, this entire management is run by Indian Railway, which is single organization. So in terms of management, it is second largest railway in the entire world and it is largest public sector undertaking. So it provides maximum number of employment opportunity in entire India. So this Indian railway is a kind of boon for entire India. Second point is that dusra point yahan pe hai ki first Indian railway line in India was operated for the public traffic in 1853 between Mumbai and Thane over a distance of 34 kilometer. यहाँ पे बताया गया है कि जो पहली रेल इंडिया में चली थी वो 1853 में चली थी जो कि मुंबई और थाने के बीच चली थी. उसका डिस्टेंस अराउंड 34 किलोमीटर था. द फर्स्ट रेलवे लाइन विच केम अप इट केम इन द पीरियड ऑफ 1853. Now one question for you is that please comment that answer in the comment section. Who was the Governor General in 1853 when the first railway line came? Who was the Governor General of India at that point of time in 1853? This is the question for you. If you know the answer, you can comment in the comment section below. Now we will study about next point, and this point is very much important. From UPSC point of view, they may ask in which year and from which to which place the first railway line was constructed. You should know that in 1853 and from Mumbai to Thane it was constructed. Second, next point is the second train was ran between Howrah and Hooghly. First train was between Mumbai and Thane. Second train which came up in India in 1854 time only. Please tell the Governor General also in the comment section who was during this period of India. So second train ran between Howrah and Hooghly. First one Mumbai Thane, second train Howrah Hooghly. So this is very much important. This both Mumbai and Thane, it is in Maharashtra, and this Howrah and Hooghly both is in West Bengal. This also you have to remember. And first came in 1853 and immediately after 1 year second train also came in 1854. Next point is first electric train. These trains were which I mentioned earlier which came in 1853 and 1854, they were running with the help of coal, that is fossil fuels. But when the first electric train came, first electric train was named as Deccan Queen. This is very much important. They may ask you the name of the first
इलेक्ट्रिक ट्रेन विच केम इन इंडिया द नेम वॉज डेक्कन क्यून। पहला जो इलेक्ट्रिक ट्रेन भारत में आया था उसका नाम आपसे अगर जो पूछ लिया गया तो आपको डेक्कन क्वीन टिक कर देना है। और ये इंट्रोड्यूस 1929 में हुआ था जो कि बॉम्बे से पूना के बीच हुआ था। सो फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन केम इन 1929 एंड इट रैन बिटवीन बॉम्बे एंड पूना। दिस बोथ बॉम्बे एंड पूना इट इन अगेन महाराष्ट्र एंड दिस डेक्कन क्वीन इज द नेम ऑफ द ट्रेन एंड इट इज फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन इन इंडिया। ऑल ऑफ यू गॉट अबाउट दिस फैक्ट। नेक्स्ट थिंग इज दैट हेडक्वार्टर ऑफ इंडियन रेलवे इज इन न्यू दिल्ली। ऑलमोस्ट हेडक्वार्टर ऑफ ऑल द इंडियन पब्लिक ऑफिसेस बीट इंडियन रेलवे बीट इंडियन डिफेंस बीट इंडियन आर्मी नेवी एयरफोर्स हेडक्वार्टर ऑफ ऑलमोस्ट ऑल द ऑफिसेस आर इन न्यू दिल्ली ओनली। सो हेडक्वार्टर ऑफ इंडियन रेलवे विल ऑल्सो बी इन न्यू दिल्ली ओनली। जो इंडियन रेलवे का हेडक्वार्टर वो न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट पॉइंट इज द फास्टेस्ट ट्रेन इन इंडिया इज भोपाल न्यू दिल्ली शताब्दी एक्सप्रेस विथ मैक्सिमम स्पीड ऑफ 140 किलोमीटर पर आवर। अभी फास्टेस्ट ट्रेन शताब्दी एक्सप्रेस है जो कि भोपाल से नई दिल्ली के बीच चलती है। उसका स्पीड 140 किलोमीटर प्रति घंटा है। लेकिन जब बुलेट ट्रेन आ जाएगी इंडिया में विद द इंट्रोडक्शन ऑफ बुलेट ट्रेन विच इंडिया हैज टेकन अ लोन ऑफ अराउंड 88,000 करोर। जब ये बुलेट ट्रेन आ जाएगा जापान वाले टेक्नोलॉजी से तो इंडिया का फास्टेस्ट ट्रेन ये बुलेट ट्रेन हो जाएगा जिसका स्पीड अराउंड 320 किलोमीटर पर आवर होने वाला है। ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन हैज स्टार्टेड बिटवीन अहमदाबाद एंड मुंबई। इफ दे आस्क यू अबाउट बुलेट ट्रेन वेयर द फर्स्ट बुलेट ट्रेन विल बी रन एंड इट इज एक्सपेक्टेड दैट दिस प्रोजेक्ट विल गेट कंप्लीटेड by 2022 and it will get started by 2022 itself. So between Ahmedabad and Mumbai first bullet train will be run and its speed will be around 320 km per hour. At that point it will become the fastest train in India. But as of now अभी के समय fastest train ये शताब्दी एक्सप्रेस है जो भोपाल से नई दिल्ली चलती है और उसका मैक्सिमम स्पीड 140 किलोमीटर पर घंटा है। Now we are coming to the important notes from UPSC NDA point of view. What the headquarters which are coming on your screen, these headquarters are very much important because NDA 1 2021 mein bhi railway headquarters se ek question aaya tha, one question came. Even in NDA 1 2018 and NDA 1 2019 also, मतलब 18, 19 and 21, लगातार 3 साल ये रेलवे जोन से एक क्वेश्चन श्योर शॉर्ट है। सो इट इज एक्सपेक्टेड दैट इवन इन NDA 2 2021 एक क्वेश्चन फ्रॉम दिस हेडक्वार्टर विल श्योर शॉर्ट कम। सो वी विल स्टडी अबाउट दिस हेडक्वार्टर। सो सेंट्रल रेलवे विच कवर्स द एरिया ऑफ महाराष्ट्र मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ दीज एरियाज द हेडक्वार्टर ऑफ सेंट्रल रेलवे इज इन मुंबई। सिमिलरली द ईस्टर्न रेलवे इट इज इन कोलकाता। इफ यू सी द इंडिया मैप द ईस्टर्न साइड नॉट द नॉर्थ ईस्टर्न साइड ईस्टर्न साइड इट इज वेस्ट बंगाल। सो वट इज द कैपिटल ऑफ वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल कैपिटल इज कोलकाता विच इज इन द एंड पार्ट ऑफ वेस्ट बंगाल। सो इन कोलकाता ओनली द हेडक्वार्टर ऑफ ईस्टर्न रेलवे इज ऑल्सो प्रेजेंट। जो ईस्टर्न रेलवे का हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में स्थित है जो कि वेस्ट बंगाल में है। नेक्स्ट थिंग इज नॉर्थ रेलवे। अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे तो इधर जम्मू एंड कश्मीर आ जाएगा, फिर यहाँ पे यूपी रहेगा, फिर यहाँ पे बिहार रहेगा, यूपी के जस्ट यहाँ पे एक न्यू दिल्ली आएगा जो ये न्यू दिल्ली नॉर्थ रेलवे का हेडक्वार्टर है। सो द हेडक्वार्टर ऑफ नॉर्थ रेलवे इज न्यू दिल्ली। सिमिलरली नॉर्थ ईस्ट रेलवे नॉर्थ ईस्ट रेलवे इज गोरखपुर। गोरखपुर इट इज इन उत्तर प्रदेश। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे द हेडक्वार्टर ऑफ नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे इज इन मेलगांव। नेक्स्ट पॉइंट इज द हेडक्वार्टर ऑफ साउथ रेलवे। साउथ रेलवे इट इज इन चेन्नई एंड फ्रॉम चेन्नई ओनली साउथ रेलवे स्टार्ट्स। बिफोर चेन्नई इट इज साउथ ईस्ट रेलवे अप टू आंध्र प्रदेश। इफ यू ट्रैवल इन एनी ऑफ द ट्रेन देन इफ यू सी फ्रॉम आउटसाइड द विंडो ऑफ द ट्रेन यू विल सी अ वाइट कलर लॉन्ग पोल। इन दैट पोल इट विल बी रिटन
एस आर, ए सी आर, ये एस आर का मतलब होता है साउथ रेलवे, ए सी आर का मतलब होता है साउथ ईस्ट रेलवे। तो अप टू इफ यू ट्रेवल अलोंग दी ईस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया, सो अप टू आंध्र प्रदेश यू विल फाइंड दैट इट इज कमिंग अंडर ए सी आर, साउथ ईस्ट रेलवे। एंड फ्रॉम आंध्र प्रदेश इफ यू मूव नेक्स्ट स्टेट तमिलनाडु, देन फर्स्ट स्टेशन विल कम चेन्नई, एंड दैट इज द हेडक्वार्टर ऑफ साउथ रेलवे। दैट मीन्स फ्रॉम दिस चेन्नई ओनली साउथ रेलवे स्टार्ट्स। सो वट इज द हेडक्वार्टर ऑफ साउथ रेलवे? साउथ रेलवे हेडक्वार्टर इज इन चेन्नई। नेक्स्ट पॉइंट इज साउथ सेंट्रल रेलवे। साउथ सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर इट इज इन सिकंदराबाद, एंड सिकंदराबाद इज सिचुएटेड इन आंध्र प्रदेश। साउथ ईस्ट रेलवे, साउथ सेंट्रल रेलवे सिकंदराबाद, साउथ ईस्ट रेलवे कोलकाता, साउथ ईस्ट रेलवे इट इज इन कोलकाता। देन वेस्टर्न रेलवे, वेस्टर्न रेलवे इट इज इन मुंबई चर्चगेट। इफ यू सी दी वेस्टर्न पार्ट ऑफ आर इंडिया, देन मुंबई इज अलोंग दी वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया, सो वॉट इज द कैपिटल ऑफ मुंबई? मुंबई। कैपिटल ऑफ महाराष्ट्र इज मुंबई, एंड मुंबई इज अलोंग दी कोस्टल प्लेन्स ऑफ आर कंट्री, सो दी हेडक्वार्टर ऑफ वेस्टर्न रेलवे इट इज मुंबई, एंड एग्जैक्ट प्लेस इज चर्च गेट। देन दी हेडक्वार्टर ऑफ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, द हेडक्वार्टर ऑफ ईस्ट सेंट्रल रेलवे इट इज इन हाजीपुर, एंड हेडक्वार्टर ऑफ ईस्ट कोस्ट रेलवे इट इज इन भुवनेश्वर। नेक्स्ट थिंग इज हेडक्वार्टर ऑफ नॉर्थ सेंट्रल रेलवे। नॉर्थ सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर इन अलाहाबाद, नॉर्थ वेस्ट रेलवे हेडक्वार्टर इन जयपुर, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर इन बिलासपुर, साउथ वेस्ट रेलवे हेडक्वार्टर इन हुबली, वेस्ट सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर इन जबलपुर, कोलकाता रेलवे हेडक्वार्टर इन कोलकाता। सो यू स्टडीड अबाउट 17 रेलवे जोन, द रेलवे जोन्स विच आर अपियरिंग ऑन योर स्क्रीन। दीज रेलवे जोन्स इफ यू काउंट दे आर 17 इन नंबर, बट अभी अभी एक नया रेलवे जोन ऐड हुआ है जो कि इस बुक में मेंशन नहीं किया है। ये एक तरह का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन बन सकता है। अभी अभी एक नया रेलवे जोन ऐड हुआ है, वो रेलवे जोन का नाम है साउथ कोस्ट रेलवे। साउथ कोस्ट रेलवे SCR, साउथ कोस्ट रेलवे हेडक्वार्टर इज इन विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश। सो दिस इज वेरी वेरी मच इम्पॉर्टेंट। दिस SCR साउथ कोस्ट रेलवे इट इज 18th रेलवे जोन ऑफ आर कंट्री। ऑल ऑफ यू गॉट अबाउट दिस साउथ कोस्ट रेलवे, एंड ऑल ऑफ यू हैव गॉट डिटेल्ड आइडिया अबाउट द रेलवे जोन्स इन आवर कंट्री। फ्यू मोर इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट इंडियन रेलवेज। इंडियन रेलवे हैज द सेकेंड बिगेस्ट इलेक्ट्रीफाइड सिस्टम इन द वर्ल्ड आफ्टर रसिया। मतलब इलेक्ट्रिसिटी के मामले में इन इलेक्ट्रिफिकेशन इट इज सेकेंड लार्जेस्ट रेलवे इन द वर्ल्ड आफ्टर रसिया। मतलब रसिया हैज गॉट मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन इन द रेलवे, एंड सेकेंड प्लेस इज इंडिया। नेक्स्ट थिंग इज द टोटल ट्रेन रूट कवर्ड अप्रोक्सीमेटली 63,000 किलोमीटर। दिस इज नॉट इम्पॉर्टेंट, दिस पॉइंट इज नॉट इम्पॉर्टेंट, दिस इज इम्पॉर्टेंट एंड दिस पॉइंट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। द सेकेंड लॉन्गेस्ट ट्रेन रूट इज ऑफ हिमसागर एक्सप्रेस विच ट्रेवल्स फ्रॉम जम्मू तवी टू कन्याकुमारी। इट कवर्स अ डिस्टेंस ऑफ 3,726 किलोमीटर एंड पासिस थ्रू 10 स्टेट। सो इफ यू सी द मैप ऑफ इंडिया, हियर इट इज जम्मू एंड कश्मीर, एंड हियर इट इज तमिलनाडु। सो द सेकेंड लॉन्गेस्ट ट्रेन, जो पूरा इंडिया में जो दूसरी सबसे लंबी ट्रेन की जो रूट है, वो जम्मू कश्मीर से लेकर तमिलनाडु में कन्याकुमारी तक जाती है। यहाँ से एकदम सीधे चले जाती है और ये लगभग 10 स्टेट को क्रॉस करती है, 10 स्टेट को क्रॉस करती है। और इसका जो डिस्टेंस है दैट इज 3,726 किलोमीटर। सो दिस इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट। सेकेंड लॉन्गेस्ट ट्रेन रूट ऑफ हिमसागर एक्सप्रेस, ट्रेन का नाम है हिमसागर एक्सप्रेस, और ये 10 स्टेट से पास करती है। सो आई होप यू गॉट दी पॉइंट अबाउट दिस इंडियन रेलवे। मूविंग ओवर टू द नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट इज अबाउट मेट्रो रेलवे। फर्स्ट मेट्रो रेल वॉज स्टार्टेड इन कोलकाता, ये तो आपको पता ही होगा। पहली जो मेट्रो रेल आई थी वो कोलकाता में आई थी, इसीलिए मेट्रो रेल का हेडक्वार्टर कोलकाता है। अभी मैं आपको मेट्रो
तब अभी मैं आपको कुछ कुछ रेलवे जोन बताया। उस रेलवे जोन में जो कोलकाता मेट्रो अलग से दिया गया है उसका हेडक्वार्टर कोलकाता है। सो द फर्स्ट मेट्रो ट्रेन रैन ऑन 24th of October इन 1984। दिस ईयर इज इम्पॉर्टेंट दैट फर्स्ट मेट्रो रेल रैन इन 1984 इन कोलकाता ओनली एंड द स्टेशन इट वॉज कनेक्टिंग दुमदुम टू बेगा छल्ला फ्रॉम बेगा छल्ला टू दुमदुम फर्स्ट मेट्रो ट्रेन रैन। नेक्स्ट पॉइंट इज द ओल्डेस्ट स्टीम इंजन फेरी क्वीन रैंस ऑन द रेल। दिस इज ऑफ नॉट दैट इम्पॉर्टेंट सो यू डोंट स्टडी अबाउट दिस वन। देन नेक्स्ट इज इम्पॉर्टेंट पॉइंट उत्तर प्रदेश हैज द लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क इन इंडिया। इफ यू सी अमंग इंडियन स्टेट्स विच स्टेट हैज द लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क दैट इज उत्तर प्रदेश। देन इफ दे आस्क यू अबाउट द बिजिएस्ट रेलवे जंक्शन इन इंडिया मीन्स वेयर मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल बोर्ड द ट्रेन मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल गेट डाउन द ट्रेन मैक्सिमम बिजनेस टेक प्लेस फ्रॉम दैट स्टेशन दैट स्टेशन इज मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनल इज द बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन। मतलब ये रेलवे स्टेशन है जो बहुत ही व्यस्त वहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ व्यापार और ट्रेड चलता है मुंबई CST मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनल में। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इज रेलवे ट्रैक इलेक्ट्रिफिकेशन वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन अर्ली 1920s द फर्स्ट टू सेक्शन वॉज फ्रॉम विक्टोरिया टर्मिनस टू गोरला फ्रॉम विक्टोरिया टर्मिनस टू भद्रा वेर इलेक्ट्रीफाइड अबाउट 26% ऑफ द रेल लाइन्स हैव बीन इलेक्ट्रीफाइड। दिस इज नॉट दैट इम्पॉर्टेंट बट फ्रॉम नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू यू कैन रिमेंबर दैट this when electrification started firstly it was electrified from Kurla to Victoria terminus region of Indian Railway and second it was Victoria terminus to Bandra region in Indian Railway. So these two are the two regions of Indian Railway which were electrified for the first and second time. So I think all of you have understood about the fact regarding Indian Railway. Few important and must know fact about Indian Railway which has been recognized by UNESCO. If any of the thing, अगर कोई भी monument, कोई भी चीज़ UNESCO के द्वारा recognized कर दिया जाता है, मतलब that railway becomes tourist spot. That railway become tourist spot and maximum number of tourists come to that place. So, Indian Railway has also been recognized as the tourist spot. जिसमें से first railway है, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे। अभी अभी मैंने आपको बताया रेलवे गॉज के बारे में। तो जो दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे है इसको 1999 में यूनेस्को हेरिटेज साइट के श्रेणी में लाया गया था। सो दिस दार्जिलिंग रेलवे विच वाज इंक्लूडेड इन द यूनेस्को हेरिटेज साइट इन 1991 एंड इट इज रनिंग इन द नैरो गॉज। ऑलरेडी आई टोल्ड यू दिस नैरो गॉज इज यूज्ड फॉर द माउंटेन रेलवे मेनली। सो दिस दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे हिमालयन इज एट हाई हाइट बिकॉज इट इज माउंटेन। सो हियर इफ दे वॉन्ट टू कंस्ट्रक्ट रेलवे दे हैव टू गो अंडर नैरो गॉज। ओनली दिस यू रिमेंबर ओनली द नेम्स ऑफ दिस ट्रेन दिस थिंग्स आर नॉट इम्पॉर्टेंट। इम्पॉर्टेंट इज ओनली अबाउट दे मे आस्क अबाउट विच ऑफ द फॉलोइंग रेलवे is recognized under UNESCO heritage site. They will give one of the option from this and they will give three option as some other option, then you need to tick one of the option from this. These things are not important. Important is only Darjeeling Railway which was included in 1999, then Chhatrapati Shivaji Terminal which I mentioned just now in 2004, next is Nilgiri Mountain Railway in 2005, then Kalka Shimla Railway in 2008. So these four railways has been declared as UNESCO heritage site. तो आपको कमेंट में कमेंट करना है कि वेयर इज द हेडक्वार्टर ऑफ यूनेस्को। सो दिस इज योर होमवर्क क्वेश्चन दैट वेयर इज हेडक्वार्टर ऑफ यूनेस्को। सो वॉट आर द फोर रेलवे विच हैज बीन रिकग्नाइज बाई यूनेस्को। फर्स्ट इज दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे इन 1999, सेकेंड इज छत्रपति शिवाजी इन 2004, नेक्स्ट इज नीलगिरी माउंटेन रेलवे इन 2005, नेक्स्ट इज कलका शिमला रेलवे इन 2008. सो दीज फोर रेलवेज आर वेरी मच इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू फ्रॉम यूनेस्को हेरिटेज साइट। नाउ आफ्टर डिक्लेरेशन ऑफ यूनेस्को हेरिटेज साइट द टूरिस्ट विल इंक्रीज बिकॉज दे विल कम टू विजिट दिस यूनेस्को हेरिटेज साइट बिकॉज इट विल बिकम वर्ल्ड फेमस इट विल बी रिकग्नाइज्ड बाई UN यूनाइटेड नेशन।
सो दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट पॉइंट, दिस कमिटीज आर नॉट इम्पॉर्टेंट, सो यू डोंट स्टडी अबाउट दिस कमिटी. दिस कमिटी हैज गॉट ऑफ नॉट इम्पॉर्टेंट. सो दिस कमिटी वॉट एवर इट इज मेंशन हियर, इट इज ऑफ नॉट दैट इम्पॉर्टेंट, यू कैन लीव दिस कमिटीज. सो नेक्स्ट पॉइंट वी विल स्टडी अबाउट विवेक एक्सप्रेस, सम मोर फैक्ट रिगार्डिंग दिस इंडियन रेलवे. जस्ट नाउ यू लर्न अबाउट द सेकेंड लार्जेस्ट रेलवे, सेकेंड लॉन्गेस्ट रेल रूट इन आवर कंट्री, विच वॉज फ्रॉम जम्मू कश्मीर टू कन्याकुमारी. नाउ हियर इट इज गिवेन अबाउट द लॉन्गेस्ट ट्रेन रूट, फर्स्ट लॉन्गेस्ट ट्रेन रूट, इट इज फ्रॉम दिब्रुगढ़ इट इज इन स्टेट ऑफ असम, फ्रॉम असम टू कन्याकुमारी विच इज इन स्टेट ऑफ तमिलनाडु. सो इट इज कमिंग फ्रॉम नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ आवर कंट्री टू तमिलनाडु. सो दिस रेलवे इज द लार्जेस्ट ट्रेन रूट रेलवे इन एंटायर वर्ल्ड, एंड द नेम ऑफ द ट्रेन विच कवर दिस डिस्टेंस इज कॉल्ड विवेक एक्सप्रेस. सेकेंड लार्जेस्ट ट्रेन रूट वॉज हिमसागर एक्सप्रेस, एंड द लार्जेस्ट ट्रेन रूट कवरिंग दिस डिस्टेंस इज विवेक एक्सप्रेस. दिस विवेक एक्सप्रेस इज एथ लॉन्गेस्ट रेलवे इन द वर्ल्ड. वन होमवर्क क्वेश्चन फॉर यू इज दैट विच इज द फर्स्ट लॉन्गेस्ट रूट इन द वर्ल्ड, लॉन्गेस्ट ट्रेन रूट इन वर्ल्ड. दिस इज योर होमवर्क क्वेश्चन. If you know the answer for this question, you can comment on the comment section below. Which is the longest train route in the world? This Vivek Express was started to commemorate the birth anniversary of Swami Vivekananda. Then it is a weekly run train which covers a distance of 4,286 km. That second was covering 3,686 km, and first one is covering 4,286 km. Before this construction, Himsagar Express, which I told you now it became second. This was the longest express, but after this Vivek Express, that became the longest express. Next point, we will study about Konkan Railway. Konkan Railway, this is of not that important, but from knowledge point of view, you can see it runs from Mangalore to Roha. You just have to know this Konkan Railway run from Mangalore to Roha. This is of not important. Next point, it covers 4 स्टेट सच एज महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक एंड केरल, एंड इट डज नॉट पास थ्रू केरल. मतलब जो इस कोंकण रेलवे का नेटवर्क है, ये 4 राज्य में फैला हुआ है. द नेटवर्क आर स्प्रेड इन द 4 स्टेट, बट दिस रेल इज नॉट पासिंग फ्रॉम कोंकण रेलवे, दिस केरला. सो आई थिंक ऑल ऑफ यू गॉट अबाउट कोंकण रेलवे, बट इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. नेक्स्ट टॉपिक विच वी आर गोइंग टू स्टडी is about the roadways. In 1943, Nagpur plan classified the plan into 4 category. These roadways are divided into 4 categories. They are national highway, district road, state highway and village road. And Indian road network is the third largest in the world. It has a road network of around 4.42 million kilometer, and it is maintained. This roadways is maintained by CPWD. CPWD का मतलब होता है Central Public Work Department. So you should know about this organization, that Indian roadway is maintained and run by which of the following organization? Then Central Public Work Department. Next thing is the expressway in our country. These 5 expressways are very much important. They may ask you. 5 expressways are Eastern Expressway, Western Expressway, Expressway between Kolkata and Dumdum Airport, Expressway between Sukinda Mines and Paradip Port, Expressway between Durgapur and Kolkata. So these 5 expressways are very much important. Next thing is about the National Highway. In National Highway also you are given lot of National Highway. But all the national highways are not important. You should know about the National Highway 1, which runs between Delhi to Ambala, Jalandhar and Amritsar. That means Delhi to Amritsar. Second National Highway runs between Delhi to Kolkata. First one is from Delhi to Amritsar, New Delhi to Amritsar. Second one is Delhi to Kolkata. Third one is Agra to Mumbai. Fourth one is Thane to Chennai, and fifth one is Kolkata Chennai.
सो यू शुड नो ओनली अबाउट टॉप 5 नेशनल हाईवेज इन आर कंट्री, NH1, NH2, NH3, NH4 एंड NH5. नॉट ऑल द थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट. फर्स्ट वन इज न्यू दिल्ली टू अमृतसर, सेकेंड वन इज न्यू दिल्ली टू कोलकाता, नेशनल हाईवे 3 इज आगरा टू मुंबई, नेशनल हाईवे 4 इज थाने टू पुणे चेन्नई, नेशनल हाईवे 5 इज कोलकाता टू चेन्नई. सो ओनली दीज 5 नेशनल हाईवेज आर इम्पॉर्टेंट, अदर थिंग्स आर नॉट इम्पॉर्टेंट. दीज थिंग्स आर नॉट इम्पॉर्टेंट. नाउ फ्यू मोर फैक्ट रिगार्डिंग नेशनल हाईवे ऑफ आर कंट्री. नेशनल हाईवे 7 इज द लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे इन आर कंट्री. दिस पॉइंट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. दे मे आस्क यू विच ऑफ द फॉलोइंग इज द लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे ऑफ आर कंट्री. दे मे गिव यू डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन, NH1, NH2, NH7, NH6. देन इन दैट केस यू हैव टू टिक NH7. एंड NH5 एंड NH17 रन अलॉन्ग द ईस्टर्न एंड वेस्टर्न कोस्ट. मतलब NH5 इज रनिंग अलॉन्ग द ईस्टर्न कोस्ट एंड NH17 इज रनिंग अलॉन्ग द वेस्टर्न कोस्ट ऑफ आर कंट्री. ये जो कोस्टल लाइन है, जैसे कि दिस इज वेस्टर्न कोस्ट एंड दिस इज ईस्टर्न कोस्ट. सो दिस इन ईस्टर्न कोस्ट NH5 रन्स एंड वेस्टर्न कोस्ट NH17 रन. And NH15 represent the border road in Rajasthan. In Rajasthan, we have got border road along the Pakistan border. So, there NH15 is covered in that area. NH47A is the shortest highway with the Indian highway network. Just now, you studied about the longest highway network. But now, the shortest highway network in our own country from NH point of view, that is roadways point of view, is NH47A. This NH47A is very much important. Next point about this roadways is about National Highway Development Program. This National Highway Development Program is an organization which mainly works for the Central Public Work Department for the construction of roads along the national highways, state highways and the district and other roads. So this National Highway Development Program is an organization which work is to construct road along the highways. So next point is that National Highway Development Program consists of so many things. Firstly, the Golden Quadrilateral. This Golden Quadrilateral is very much important from NDA point of view. Now we will study about some connectivity, that where and all this Golden Quadrilateral connects. This Golden Quadrilateral connects Delhi to Kolkata is first one, second one is Delhi to Mumbai, third one is Mumbai to Chennai, fourth one is Chennai to Kolkata. These distances are not important. Important is only the places name. They may ask you which of the following place Golden Quadrilateral connects. So you should know these 4 points, then only you can tick in the exam hall. So first Golden Quadrilateral is between Delhi to Kolkata, second one is Delhi to Mumbai, third one is Mumbai to Chennai, fourth one is Chennai to Kolkata. So these Golden Quadrilaterals are very much important. Next thing is total length, that is 5,846 km, out of which maximum length is in Andhra Pradesh. This total length of this Golden Quadrilateral, which I mentioned, these 4 quadrilaterals, the total length of Golden Quadrilateral is 5,846 km, but maximum of this kilometer is in the state of Andhra Pradesh. If they ask you which of the following state covers the maximum area of Golden Quadrilateral, then in that case you need to tick Andhra Pradesh. Second is North, South and East, West Corridor. First one was Golden Quadrilateral. Second one is North, South and East, West Corridor. That means from North to South and East to West, this road has been constructed, and this road is called North, South Corridor and East, West Corridor. So under North, South Corridor, which will connect Srinagar to Kanyakumari, and East, West Corridor will connect Porbandar, where the Mahatma Gandhi got it is the birthplace of Mahatma Gandhi, this Porbandar. So it connects Porbandar to Silchar. So the North, South and East, West Corridor, North, South Corridor connects Srinagar to Kanyakumari, and East, West Corridor connects Porbandar to Silchar.
नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट पॉइंट अबाउट इंडियन रोडवेज इज नॉर्थ साउथ एंड ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर क्रॉस ईच अदर एट झांसी. फॉर एग्जाम्पल दिस इज नॉर्थ साउथ कॉरिडोर एंड दिस इज ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर. देन एट सडन पॉइंट इट विल क्रॉस ईच अदर. दिस क्रॉसिंग पॉइंट इट इज इन द सेंटर ऑफ आर कंट्री विच इज इन झांसी. दिस झांसी इज इन उत्तर प्रदेश. सो नॉर्थ साउथ एंड ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर इट क्रॉसेस ईच अदर एट प्लेस कॉल्ड झांसी विच इज इन उत्तर प्रदेश. टोटल लेंथ ऑफ दिस नॉर्थ साउथ एंड ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर इज ऑफ 7,300 किलोमीटर बट दिस इज नॉट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. एंड मैक्सिमम लेंथ ऑफ कॉरिडोर इज इन तमिलनाडु फॉलोड बाई यूपी. जस्ट नाउ यू स्टडीड अबाउट गोल्डन क्वाड्रिलेटरल दैट गोल्डन क्वाड्रिलेटरल मैक्सिमम डिस्टेंस इज इन आंध्र प्रदेश बट दिस नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर मैक्सिमम डिस्टेंस इज इन स्टेट ऑफ तमिलनाडु. सो दिस बोथ द फैक्ट्स आर वेरी मच इंपॉर्टेंट. सो इन दिस वीडियो वी विल स्टॉप हेयर ओनली फॉर दिस रोडवेज एंड रेलवेज वी हैव कवर्ड एज ऑफ नाउ. बट इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल कवर अबाउट द वाटरवेज एंड एयरवेज इन डिटेल. अदरवाइज दिस वीडियो विल बिकम सो लॉन्ग. सो आई थिंक ऑल ऑफ यू हैव स्टडीड अबाउट दिस roadways and railway very much clearly. All of you have understood about the fact. I have told only the important fact. Now surprise is that if you want the PDF and study the material regarding NDA, if you want the PDF and study materials regarding NDA 2 2021, then you can join the Telegram channel. The link is in description box. If you want the PDF of this Pathfinder book, if you want the PDF of Lucent book, if you want the PDF of Arihant book, then you can join the Telegram channel, which the link is in description box. So this was the surprise for the day. So I think all of you have understood about the topic. So I thank you friends for tuning till the end. Jai Hind.